हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने iQOO 9 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप जो है अपने स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन में से स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है। इसके कुछ रीज़न्स होते हैं छोटे छोटे, मैं आपको समझा देता हूँ, फिर इसके बाद मैं आगे की प्रोसेस भी आपको बताऊँगा। देखिए, आपको यहाँ पे है ना कन्फर्मेशन आपको कर लेनी है कि कहीं आपके मोबाइल फ़ोन का जो ब्लूटूथ है कहीं ये चालू तो नहीं है। ये चालू होता है और किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होता है, तब हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है। अगर ये आपका ब्लूटूथ किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड है तो इसे बंद कर देना है। और आपको यहाँ पर एक चीज़ और करनी है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो साइलेंट मोड है, अगर वो एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड को बंद कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको एक काम और करना है। देखिए, यहाँ पे एयरप्लेन मोड होता है स्टेटस बार में। स्टेटस बार में अगर एयरप्लेन मोड आपका चालू है तो इसे भी आपको बंद कर देना है, ठीक है ना। और यहाँ पर आपको एक चीज़ और करनी है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग होती है ना, इसे अगर ये आपकी चालू है तो ये भी आपको बंद कर देनी है। अगर स्टेटस बार में यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग नहीं मिलती है आपको, तो आपको करना क्या है। देखिए, मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ना ये साउंड एंड वाइब्रेशन पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग मिलेगी, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको ऑप्शन मिलता है डू नॉट डिस्टर्ब का। इसके सामने वाला बटन अगर आपका चालू है ना इस तरीके से ब्लू कलर में, तो इसे ऑफ कर देना है। इस तरीके से ब्लैक कलर में ऑफ करके रखना है। ये मैंने आपको दो तरीके बता दिए डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग को बंद करने के, ठीक है। तो ये कुछ आपके छोटे छोटे कंफर्मेशन करने हैं। चालू रहते हैं तो आपके स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती, ठीक है। अब दोस्तों, इसके बाद आपको अगला प्रोसेस देखिए करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का यहाँ पर जो है रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड में जो पावर बटन होता है, पावर बटन को आपको उंगली से दबा के रखना है। तो आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन होगा इस तरीके का। इसमें आपको है ना ये रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है। रीस्टार्ट पे आपको टैप करना है। इससे क्या होगा कि आपका मोबाइल फ़ोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है? देखिए, हमारा मोबाइल फ़ोन जो है हैंग करता है, स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम होती है, ऐसी बहुत सारी समस्याएं जो है वो दूर हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों, इसके बाद आपको एक काम और करना है। देखिए, आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, इसमें जो है ना धूल मिट्टी जमा हो जाती है थोड़ी बहुत, ठीक है। तो इसे आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है, ठीक है ना। तो जिसकी वजह से पता है धूल मिट्टी जमने से क्या होता है, स्पीकर की साउंड में प्रॉब्लम आती है। तो इसे हल्के हाथों से साफ करना है। ध्यान रखिए, अगर आप इसे जो है अगर ज़्यादा ताकत के साथ या प्रेशर के साथ अगर आप इसे साफ करेंगे तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो बिल्कुल ही डैमेज हो सकते हैं, स्पीकर बिल्कुल ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है ना। तो ये एक छोटी सी बात मैंने आपको एक और बता दी है। अब दोस्तों, इसके बाद आपको अगला काम यहाँ पे करना है क्या कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सिस्टम यहाँ पे चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है, ठीक है। तो सिस्टम अपडेट चेक कैसे करना है? मोबाइल फ़ोन का सबसे पहले इंटरनेट चालू रखना है। इसके बाद मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज आपको ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे की साइड सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। इसके अंदर अगर आपको अपडेट का बटन या फिर डाउनलोड एंड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देगा तो उसे टैप कर देना। आपके सिस्टम अपडेट हो जाएगा, स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों, इसके बाद आपको आखिरी प्रोसेस करना है कि आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। अगर ज़रूरत पड़ती है तो ही रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। देखिए, मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसके अंदर आपको सबसे नीचे की साइड ये सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको ये इरेज और डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करेंगे तो आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातें ध्यान रखनी है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है वो सारा डेटा आपको किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर करना है। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड भी आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। तो जितने प्रोसेस मैंने आपको इस वीडियो में बता दी सारे फॉलो कीजिए, आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी अगर आपकी स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा आपके एरिया के पास में, वहाँ चले जाना है। वहाँ पर आपको अपने फ़ोन को दिखा देना है। सर्विस सेंटर वाले आपकी फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व कर देंगे। क्योंकि दोस्तों, हो सकता है कि आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी प्रोसेस बताए मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताएं। अगर आपकी स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आपके सॉफ्टवेयर के जरिए आ रही है तो मेरे बताए हुए मेथड काम कर जाएंगे, अदरवाइज आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना ही पड़ेगा।